फ्रेंड्स, यदि आपके पास भी कोई सीलिंग फ़ैन है और उस सीलिंग फ़ैन से कट की आवाज़ें आ रही हैं, या फिर आपका सीलिंग फ़ैन यदि जाम चल रहा है तो किस तरह से ठीक किया जाएगा समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, अभी हम इस सीलिंग फ़ैन को रन कर देख लेते हैं। जब हम इस सीलिंग फ़ैन को रन कर रहे हैं तो देखिए इस तरह से कट की आवाज़ें आ रही है और सीलिंग फ़ैन हमारा काफ़ी ज़्यादा जाम चल रहा है। तो किस तरह से इसे ठीक किया जाएगा, आवाज़ आने के पीछे क्या क्या रीज़न्स होते हैं, सब कुछ समझ लेते हैं। चलिए पहले हम इस सीलिंग फ़ैन को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए देखिए हमने यहाँ पर कनेक्शन ओपन कर लेना है। यदि आप बिगिनर्स हैं तो पहले नोट डाउन कर लीजिए कहाँ पर कौन सा वायर लगा हुआ है, उसके बाद आप कनेक्शन को ओपन कीजिए। यहाँ पर एक कनेक्टर है, इस कनेक्टर को भी रिमूव कर लेना है। अभी देखिए हमें यहाँ पे 3 स्क्रू दिए जाते हैं, तीनों ही स्क्रू को ओपन कर लेना है और फ़ैन को सबसे पहले हमें ओपन करना है। नॉर्मली यदि आपका सीलिंग फ़ैन साउंड कर रहा है या जाम चल रहा है तो मैक्सिमम केसेस में उसके बेयरिंग की प्रॉब्लम होती है, बट इस फ़ैन में बेयरिंग की प्रॉब्लम नहीं है। चलिए पहले सभी वायर्स को हम बाहर कर लेते हैं और क्या क्या पॉसिबल केसेस हो सकते हैं, किस तरह से ठीक किया जाएगा, हर एक कॉन्सेप्ट को समझेंगे। चलिए पहले सभी वायर्स को हम बाहर कर लेते हैं और इस पर हल्का सा देखिए फ्रंट कवर पर हल्का सा प्रेशर लगाकर बाहर कर लेना है। अभी इसमें देखिए यहाँ पर इसका जो बेयरिंग है एकदम ओके है, ठीक है, बेयरिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अंदर का बेयरिंग भी देख लेते हैं। चलिए यहाँ से शाफ्ट भी इसकी नहीं कटी, यदि शाफ्ट कट जाती हैं तो उस कंडीशन में भी देखिए पहला रीज़न क्या है, तो शाफ्ट कटी हुई होगी या बेयरिंग की प्रॉब्लम होगी, तब आपका फ़ैन साउंड करेगा या जाम चलेगा। बट बेयरिंग देखिए अंदर वाला बेयरिंग भी इसका ओके है, बेयरिंग का कोई इशू नहीं है, ठीक है, ना ही शाफ्ट का इशू। यदि शाफ्ट कट जाएगा तब भी आपका फ़ैन साउंड करेगा, बेयरिंग यदि अनबैलेंस होगा या डैमेज होगा तब भी आपका फ़ैन साउंड करेगा, बट दोनों ही केस नहीं है। यहाँ पर इसका देखिए जो स्प्रिंग लगाया गया है, देखिए ये हमारे पास मार्केट से लाया हुआ स्प्रिंग है, कितना फ्लेक्सिबल है, और ये इस फ़ैन से निकला है स्प्रिंग। आप देख सकते हैं ये स्प्रिंग कितना हार्ड हो चुका है, देखिए काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो चुका है, और जो मार्केट से लाया हुआ न्यू स्प्रिंग है वो कितना फ्लेक्सिबल है, ठीक है। तो यहाँ पर इस स्प्रिंग के चलते हमारा जो फ़ैन था वो साउंड कर रहा था और कट की आवाज़ें कर रहा था। अभी के लिए इसका बेयरिंग में कोई भी इशू नहीं है, फिर भी हम इस बेयरिंग को निकाल कर एक बार अच्छे से इसमें ग्रीसिंग कर देते हैं, ठीक है, ताकि बेयरिंग की लाइफ बढ़ जाए। बेयरिंग का अभी कोई इशू नहीं है, फिर भी फ़ैन एक बार खुला है तो इसकी हम ग्रीसिंग ज़रूर कर देते हैं ताकि आगे चलकर हमारे फ़ैन की लाइफ अच्छी रहे और प्रॉब्लम आगे आने के चांसेस कम रहे, ठीक है ना। पुलर की सहायता से देखिए इस तरह से प्रेशर के साथ रोटेट करना है और यहाँ से इस बेयरिंग को पहले रिमूव कर लेना है। नॉर्मली आपका बेयरिंग भी यदि जाम रहेगा या बेयरिंग डैमेज रहेगा तब भी आपका फ़ैन जाम चलेगा और साउंड करेगा, बट इसके बेयरिंग में कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। फिर भी फ़ैन की लाइफ के लिए हम बेयरिंग के मेंटेनेंस कर देते हैं। ऊपर का जो बेयरिंग है इसे भी रिमूव कर लेते हैं, ठीक है। नॉर्मली इस फ़ैन में जो इशू था कट की आवाज़ करने का या जाम चलने का, वो उसका स्प्रिंग था। स्प्रिंग काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो गया था जिसके चलते हमारा फ़ैन यहाँ पे साउंड कर रहा था। अभी इस बेयरिंग के इस कवर को, जो टॉप कवर है, फ्रंट कवर है, इस कवर को रिमूव कर लेते हैं और इसमें अच्छे से ग्रीसिंग कर देते हैं ताकि आगे चलकर हमारे फ़ैन की लाइफ अच्छी रहे। चलिए पहले हम इसमें अच्छे से ग्रीसिंग कर इसे अच्छे से रिपेयर कर लेते हैं। बेयरिंग का कोई भी इशू नहीं है यहाँ पर। देखिए ऐसा करने से अब आगे चलकर फ़ैन, क्योंकि एक बार अब खुला है, अब आगे बहुत समय तक इसका लाइफ बढ़ जाएगी और बेयरिंग भी ख़राब होने के चांसेस यहाँ पर कम हो गए। तो अच्छे से ग्रीसिंग कर लेना है हमें दोनों ही बेयरिंग में। देखिए अभी हम अच्छे से ग्रीसिंग कर रहे हैं। देखिए अब इसका जो हमने फ्रंट कवर निकाला था उस कवर को अच्छे से लगा देना है जिस तरह से हमने निकाला था, और इस बेयरिंग को फिट कर लेते हैं। देखिए हल्का हल्का, आपको ज़्यादा प्रेशर से नहीं ठोकना है, हल्का हल्का ठोकना है। देखिए इस तरह से बेयरिंग को आपको अंदर कर देना है। देखिए प्रॉपर इंटर हो चुका है। अभी सेकंड बेयरिंग को भी हम अच्छे से इंटर कर लेते हैं। बेयरिंग आपका डैमेज नहीं हो, हल्के से आपको ठोकना है, इसका आप ध्यान रखिए। और यहाँ पर देखिए हमारे पास इसका स्टेटर है, सबसे पहले वायर्स बाहर कर लेना है
और इसे एकदम फ्री होना चाहिए। चलिए यहाँ पर देखिए, वाइंडिंग का कोई इशू नहीं है, बेरिंग का कोई इशू नहीं है, ना ही शाफ्ट कहीं से डैमेज है। सिर्फ यहाँ पर हम इसका स्प्रिंग चेंज कर रहे हैं। देखिए ये स्प्रिंग काफ़ी फ्लेक्सिबल है, तो इस स्प्रिंग को सबसे पहले हम चेंज कर लेते हैं। अब जिस तरह से हमने फ़ैन को ओपन किया था उसी तरह से प्रॉपर फिटिंग कर देना है। ठीक है, फिटिंग करते समय भी आपको कई चीज़ों का ध्यान रखना होगा, वह भी हम समझ लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले देखिए होल आप मैच कर लीजिए इसके, और इस तरह से पहले आप होल मैच करने के बाद इसे प्रॉपर टाइट कीजिए। और टाइट करते समय भी आपको ध्यान रखना इसका स्टेटर फ्री होना चाहिए। पहले हल्का हल्का हम सभी बोल्ट को टाइट कर लेते, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि कोई भी बोल्ट ज़्यादा या कम टाइट होगा तो उस कंडीशन में भी आपका फ़ैन जाम हो सकता है। ठीक है, सबसे पहले थोड़ा थोड़ा टाइट करने के बाद प्रॉपर इसे फिट करना है, और हल्का हल्का से फ़ैन को टाइट करते चलिए इस तरह से स्क्रू को, और हाथ से इसके स्टेटर को ज़रूर रोटेट करते रहिए। इसके स्टेटर ने फ्री होना चाहिए। यदि स्टेटर जाम होता है तो उस कंडीशन में आपका फ़ैन पहले गर्म होगा, फिर गर्म होकर आपका फ़ैन जल सकता है। ठीक है, तो स्टेटर ने एकदम फ्री होना चाहिए। चलिए अब हम यहाँ पर जो वायर्स हमने बाहर किए थे सभी वायर्स को ले लेना है, वायर कटे ना हो इसका आप ध्यान रखिए। और यहाँ से जो कनेक्टर हमने रिमूव किया था उस कनेक्टर को आप लगा लीजिए, और जिस तरह से आपने कनेक्शन ओपन किए थे उसी तरह से आपको प्रॉपर कनेक्शन कर लेना है। कैपेसिटर के हमारे पास 2 वायर होते हैं, तो जिस तरह से आपने कनेक्शन ओपन किया था उसी तरह से कनेक्शन करें। यदि आप सीलिंग फैन कनेक्शन सीखना चाहते हैं तो प्रॉपर वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अब हम इस फ़ैन को रन कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, जो इसके साउंड की प्रॉब्लम थी वो एकदम ठीक हो चुकी है। सो आई होप आपको यहाँ पर क्लियर हुआ हो। सीलिंग फैन यदि साउंड कर रहा है तो उसे किस तरह से ठीक किया जाता है। सो आज के लिए इतना ही।